हेलो गाइस, हम आपको दिखाते हैं यार अपना गेमिंग पीसी। इसकी हम अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। गाइज हम आज अपने गेमिंग पीसी की अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। ये जो कहां से लाए हैं हम, क्या क्या इसके अंदर स्पेसिफिकेशन है, वो हम सारी चीजें आपको वीडियो में आगे बताएंगे। ये इसका वारंटी कार्ड है जो कैबिनेट के जो साथ आता है। इसको हम साइड में करते हैं अभी, और हम इस कैबिनेट को पहले सीधा कर लेते हैं। इसको बैठा दिया और इसकी ये जो साइड में है इसको बैठा देते हैं। इन दोनों को हटाने के बाद हम इसको साइड में रख देते हैं पहले। अभी ये ऐसे आएगा, सीधा होगा ये यहाँ। ये देखो गाइस, आपके सामने हमारा गेमिंग पीसी, और हम इसकी जो ये पॉलिथीन है ये भी रिमूव करेंगे। फाइनल लुक बताइए कैसा लग रहा है गाइस। टेंशन ना लो, चला के दिखाएंगे तब बता देना, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम इसकी पावर केबल लाते हैं, कनेक्ट करते हैं और आपके सामने चला के दिखाते हैं। ये आ गई इसकी पावर केबल। पावर केबल लग चुकी है अपनी। हम लाइट की सप्लाई देंगे इसमें। सप्लाई दे दी हमने। अब हम अपने जो हमारे पास टीवी है 50 इंच एलईडी, इसी का ही हम यूज करने वाले हैं फिलहाल। हम इसके तार कनेक्शन करेंगे इसमें पहले हम। उसके बाद में ये कीबोर्ड और माउस के तार हैं, इनको भी हम लगा देते हैं इसमें। कीबोर्ड माउस के भी तार लग चुके हैं। अब हमारे पास ये जो है लॉजिटेक के काम चलाने के लिए है ये, और ये हमारा डेल का माउस है। अब हम भी फिलहाल इसी को यूज करने वाले हैं। स्पेशल हमने अभी कोई नहीं लिया है क्योंकि हमारे पास अभी बजट का इशू था, इसलिए हमने अलग से गेमिंग माउस कीबोर्ड नहीं लिया है। अब हम इसी को ही चलाएंगे गाइस। अब हम इसकी पावर ऑन करने वाले हैं। वाह,
क्या लुक आया है। अभी हम जो है अलेक्सा लाइट ब्लू करना। ओके। तो गाइस हमने फाइनली अपना सीपीयू एंड अपना जो है ये हमारा एक टीवी है, वैसे TCL कंपनी का एक हमारे पास 50 इंची टीवी है। हम अपने सीपीयू को इसी पे ही रन करेंगे क्योंकि हमारे पास में अलग से कोई अभी फिलहाल के लिए मॉनिटर नहीं है, तो इसलिए हम अभी इसी पे ही यूज करेंगे इसको। और हम इसको हटा करके थोड़ा साइड में यहाँ रखना पड़ेगा क्योंकि हमारे पास में यहाँ पर स्पेस की बहुत ज्यादा दिक्कत होगी, तो हम इसको उठा के फिलहाल यहाँ रखते हैं। रखने से पहले हम आपको इसकी थोड़ा RGB दिखा देते हैं। थोड़ा आपको नजदीक से दिखाना पड़ेगा RGB को। गाइस अगर अब आपको हम थोड़ा नजदीक से दिखाते हैं इसकी RGB इफेक्ट क्या है। और ये कुछ इस तरीका का है ये, और ऊपर से इसका पोर्ट दिखाते हैं आपको हम, इसके IO पोर्ट। तो ये पावर का ऑन ऑफ करने का बटन है, ये पावर ऑन होने की लाइट का बिलिंग के निशान है, ताकि हमारे सिस्टम में लाइट आ जाती है तो इस लाइट को हमारी बिलिंग जलने लग जाती है। ये वाला जो दिखाया छोटा सा, ये रिसेट बटन है कि अगर हम अपने सिस्टम को रिसेट करना चाहें तो यहाँ से कर सकते हैं। ये हमारा LED, ये जो LED जो लाइट है हमारी, ये लाइटों को यहाँ से चेंज करने के लिए है। और इसमें 3 ये जो टाइप A के पोर्ट दे रखे हैं, जिसमें से 3.0 का एक है और 2 2.0 के हैं, और एक हेडफोन जैक, एक माइक जैक। बस IO पोर्ट में यही है। और हम इसके ऊपर 240 mm का भी लिक्विड कूलर लगा सकते हैं, पर हमारे पास बजट का इशू था, हमने आपको पहले बताया, इसलिए तो हम इसमें नहीं लगा पाएंगे। हमने इसमें सिल्वर स्टोन का ये लगवा रखा है छोटा सा। बाकी इसकी जो भी स्पेसिफिकेशन है हम आपको वो भी बताएंगे अभी, जितनी भी है। हम एक बार आपको लाइट ऑफ करके वो दिखा देते हैं कि इसमें कैसा कलर आता है। ये देखिएगा, अब हम लाइट ऑन कर देते हैं इसकी, और हम इसको फिलहाल यहाँ पर शिफ्ट करने वाले हैं। फिर हम आपको दिखाते हैं इसके अंदर क्या क्या लगाया गया है, कौन कौन से पार्ट्स लगे हैं। वैसे केबल मैनेजमेंट में कोई दिक्कत नहीं है, फर्स्ट क्लास केबल मैनेजमेंट किया गया है इसका। गाइस इस पीसी में मेरे क्या क्या पार्ट्स लगे हुए, तो मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाई थी, बट वो मेरे से डिलीट हो चुकी है। मैं आपको ऐसे बता देता हूँ कि इसमें क्या क्या पार्ट लगे हुए हैं। अगर हम प्रोसेसर की बात करते हैं तो AMD Ryzen 7 5700X प्रोसेसर है। ग्राफिक कार्ड इसमें दिया गया है जोटेक की तरफ से आने वाला 1660 सुपर। एनटेक की तरफ से आने वाली 510 एयर कैबिनेट है। आसूस की तरफ से आने वाला एक B सीरीज का मदरबोर्ड है। इसमें एक जो है XPG की पावर सप्लाई लगी हुई है। इसमें हमारी 2 8 GB की रैम लगी हुई हैं, जो कॉर्सेयर की तरफ से आने वाली हैं 3600 मेगाहर्ट्ज की नॉन RGB। गाइस अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और आपके पास में ऐसी नई नई वीडियो आती रहेंगी। जो सब्सक्राइब के बगल में जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस करें।